ये पैसे देख लीजिए, ये मिस्टेक है और ये पैसे जो अपना इसमें तुम ये गलत हुए हैं यार। WI इसके मतलब यार ये समझ नहीं आ रहा, इसके पीछे टी जुड़ गया तो ये गलत मान लिया, फुल मिस्टेक मान लिया, आप मिस्टेक नहीं मानी। क्या बता गाइज, आप बताइए क्या ये फुल मिस्टेक है या आप मिस्टेक है। आगे कुछ एक अक्षर गलत हो जाता है तो उसको क्या मानता है, ये आप मिस्टेक इसने ये मान रखी है और बाकी फुल मिस्टेक है। तो आप बताइए क्या सीन है इनका, मेरे समझ नहीं आ रहा। कभी तो आगे से आगे का आप मिस्टेक मानते हैं, आगे से एक अक्षर लिखने पर, एक पीछे से एक अक्षर लिखने पर आप मिस्टेक मानते हैं। तो आप बताइए क्या है इसमें सही रियल बात क्या है।